नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मेरे पास देख पा रहे हो Realme 16 Pro 5G फ़ोन है। और अगर आप इस फ़ोन में रिंग टोन को चेंज करना चाहते हो तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे आप रिंग टोन सेटिंग कर सकते हो। सबसे पहले आप फ़ोन की सेटिंग में आ जाइए। सेटिंग में आने के बाद नीचे की तरफ यहाँ पर देखिए साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे की तरफ आना है और यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा रिंग टोन। रिंग टोन पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लासिक और नेचर दो टाइप की आपको रिंग टोन दिख जाती हैं। तो आपको क्लासिक पे जाना है और इनमें से जो भी आपको रिंग टोन पसंद आती है उसको आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों बैक आ जाएंगे तो आपकी रिंगटोन सेट हो जाएगी। इस तरीके से आप नेचर पे जा करके नेचर की भी रिंगटोन सेलेक्ट कर सकते हो। जो भी आपको पसंद है उसको सेलेक्ट कर दीजिए तो ये आपकी सेट हो जाएगी। इस तरीके से आप रिंगटोन को यहाँ पे चेंज कर पाओगे।